छींक रोकने से पहले ये जान लीजिए, नाक के अंदर अगर कोई धूल या एलर्जन चला जाता है तो बॉडी उसको तेज हवा के साथ बाहर निकलती है। उस समय उसकी स्पीड लगभग 160 किलोमीटर पर आवर तक हो सकती है। ऐसे केसेस में अगर कोई इस छींक को रोकने की कोशिश करता है तो इसकी वजह से कई बार आँख, नाक या कान की नस फट सकती है और ब्रेन की जो एन्यूरिज्म होती है वो फट के ब्रेन के अंदर ब्लीडिंग भी हो सकती है। सही तरीका ये है कि आप रुमाल से अपने मुंह को ढक लीजिए।